हेलो दोस्तों, मैं सुनील कुमार पटेल डॉक्टर पटेल मेडिकल एजुकेशन चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे हार्ट साउंड के बारे में। हार्ट साउंड आर द साउंड प्रोड्यूस्ड बाय द मैकेनिकल एक्टिविटी ऑफ हार्ट ड्यूरिंग ईच कार्डिक साइकिल। अब आप बोलेंगे कार्डिक साइकिल क्या? कार्डिक साइकिल क्या होता है? जब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पूरी बॉडी से इकट्ठा होकर हमारे राइट एट्रियम में आता है, तो राइट एट्रियम से लेकर ब्लड जब राइट वेंट्रिकल के थ्रू पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू होते हुए लंग्स में चला जाता है, जब प्यूरिफाई होके वहां से पल्मोनरी वेन्स के थ्रू लेफ्ट एट्रियम में आता है, लेफ्ट एट्रियम से फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है और लेफ्ट वेंट्रिकल से अरोटा के थ्रू फिर पूरी बॉडी में फैल जाता है, जिसे हम कार्डिक साइकिल कहते हैं। तो एक कार्डिक साइकिल के दौरान जो भी साउंड उत्पन्न होती है उसे हम हार्ट साउंड कहते हैं। हार्ट साउंड कब कब प्रोड्यूस होती है वो जान लेते हैं। नंबर 1 होता है फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू कार्डिक चैम्बर। जब कार्डिक चैम्बर्स में ब्लड का फ्लो होता है तब हार्ट साउंड उत्पन्न होती है। दूसरा है कंट्रैक्शन ऑफ कार्डियक मसल। जब कार्डियक मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती है, जैसे कि मायोकार्डियम मसल, जो हार्ट की मसल है वो मायोकार्डियम है। तीसरा नंबर है क्लोजर ऑफ वाल्व ऑफ हार्ट। हार्ट के जब वाल्व जो होते हैं क्लोज होते हैं तब एक साउंड उत्पन्न होती है, जिसे हम हार्ट साउंड कहते हैं। ये 3 टाइम पे जो होता है, 3 कारण है, वैसे तो बहुत सारे कारण है लेकिन 3 मेन कारण है जब हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। अब हार्ट साउंड जो होती है कितने प्रकार की होती है? हार्ट साउंड 4 प्रकार की होती है। नंबर 1 होता है फर्स्ट हार्ट साउंड, जिसे हम क्लासिकल हार्ट साउंड कहते हैं, क्योंकि इसकी जो आवाज होती है वो तीनों हार्ट साउंड से ज्यादा होती है। दूसरा है सेकेंड हार्ट साउंड, थर्ड हार्ट साउंड और फोर्थ हार्ट साउंड। इनको क्रमशः हम S1, S2 व S3, S4 भी कहते हैं। अब हम बात करते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड के बारे में। फर्स्ट हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होती है? इट इज प्रोड्यूस ड्यू टू क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व कौन कौन से होते हैं? ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड। जब ये वाल्व बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व बंद होते हैं तब फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। इट इज अ लॉन्ग एंड लो पिच साउंड। ये लॉन्ग होती है और लो पिच साउंड होती है। इट रिजेंबल द स्पोकन वर्ड्स लव। जब ये बाल्ब क्लोज होते हैं तो लव की आवाज आती है, ना कि धक धक की आवाज आती है। टाइम ड्यूरेशन क्या होता है इस हार्ट साउंड का? टाइम ड्यूरेशन ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड इज 0.10 टू 0.17 सेकेंड्स। फ्रीक्वेंसी ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड इज 25 टू 45 साइकिल पर सेकेंड। एक सेकेंड में 25 से लेके 45 साइकिल्स पूरी होती हैं इस हार्ट साउंड की। नेक्स्ट है फर्स्ट हार्ट साउंड कंसिडर्ड विद पैक ऑफ आर वेव इन ईसीजी। इसको हम आर वेव के द्वारा ईसीजी में देख सकते हैं। इट कैन बी हेard बाय स्टेथोस्कोप। इसको हम नॉर्मली स्टेथोस्कोप के द्वारा सुन सकते हैं। अब हम बात करेंगे सेकेंड हार्ट साउंड के बारे में। सेकेंड हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होती है? इट इज प्रोड्यूस ड्यू टू द क्लोजर ऑफ सेमिलुनर बाल्व्स। सेमिलुनर बाल्व्स के क्लोज होने पर सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। सेमिलुनर बाल्व कौन कौन से होते हैं? पल्मोनरी बाल्व्स, एरोटिक बाल्व्स। ये सेमिलुनर बाल्व होते हैं क्योंकि ये हाफ मून के आकार के होते हैं। इनके क्लोज होने पे जो आवाज आती है उसे हम सेकेंड हार्ट साउंड कहते हैं। इट इज अ शॉर्ट, शार्प एंड हाई पिच साउंड। ये शॉर्ट होती है, हाई पिच यानी कि लंबी होती है साउंड है। इट रिजेंबल द स्पोकन वर्ड्स डब। एक अंग्रेजी वर्ड्स दिया गया है इसको डब। जब ये बाल्व क्लोज होते हैं तो डब की आवाज आती है। टाइम ड्यूरेशन ऑफ सेकेंड हार्ट साउंड इज 0.10 टू 0.14 सेकेंड। फ्रीक्वेंसी ऑफ सेकेंड हार्ट साउंड इज 15 साइकिल पर सेकेंड। इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो 15 साइकिल 50 साइकिल्स पर सेकेंड है। सेकेंड हार्ट साउंड कंसिडर्स विद पैक ऑफ टी वेव इन ईसीजी। इसको हम ईसीजी में टी वेव में देख सकते हैं। इट कैन हेयर्ड बाय स्टेथोस्कोप। इसको हम स्टेथोस्कोप के द्वारा भी सुन सकते हैं। अब हम बात करेंगे थर्ड हार्ट साउंड के बारे में। थर्ड हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होती है? इट इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग द फिलिंग पीरियड ऑफ कार्डिक साइकिल। कार्डिक साइकिल में जब फिलिंग हो रही होती है, मतलब ब्लड भर रहा होता है, उस समय ये साउंड प्रोड्यूस होती है। इट इज प्रोड्यूस बाय द रशिंग ऑफ ब्लड इनटू वेंट्रिकल। वेंट्रिकल्स में जब ब्लड भर रहा होता है तब ये जो है हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। इट इज अ शॉर्ट एंड लो पिच साउंड। ये एक शॉर्ट और लो पिच साउंड है। टाइम ड्यूरेशन ऑफ थर्ड हार्ट साउंड इज 0.7 टू 0.10 सेकेंड्स है। इट्स फ्रीक्वेंसी 1 टू 6 साइकिल्स पर सेकेंड। एक सेकेंड में इसकी साइकिल्स होती है 1 से लेके 6 साइकिल्स पर सेकेंड होती हैं।
इट इज इनऑडिबल बाय स्टेथोस्कोप। ये क्या है, स्टेथोस्कोप से हम थर्ड हार्ट साउंड को नहीं सुन सकते हैं। इसको किससे सुन सकते हैं? इट कैन बी हेard बाय ओनली माइक्रोफोन, जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, इसी इंस्ट्रूमेंट के द्वारा हम इसको सुन सकते हैं। इन पैथोलॉजिकल कंडीशन व्हेन थर्ड हार्ट साउंड बिकम लाउड एंड ऑडिबल। कुछ पैथोलॉजिकल कंडीशन होती हैं जिसमें थर्ड हार्ट साउंड तेज हो जाती है और स्टेथोस्कोप के द्वारा हम सुन सकते हैं, जैसे कार्डियक फेलियर, कार्डियोमायोपैथी बाय डायलेटेड वेंट्रिकल्स। थर्ड हार्ट साउंड अपेयर बिटवीन टी एंड पी वेव्स ऑफ ईसीजी। इसको हम टी और पी वेव्स के बीच में देख सकते हैं ईसीजी में। अब हम बात करेंगे फोर्थ हार्ट साउंड के बारे में। फोर्थ हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होती है? इट इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोल। जब राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम दोनों सिस्टोल करते हैं तब हमारी फोर्थ हार्ट साउंड जनरेट होती है। इट कैन ऑडिबल साउंड। ये क्या है? इनऑडिबल साउंड है। ये हमें स्टेथोस्कोप के द्वारा सुनाई नहीं देती है। सुनाई कब देती है स्टेथोस्कोप के द्वारा? पैथोलॉजिकल कंडीशंस में। ये क्या है? लो पिच साउंड है। इसकी जो टाइम ड्यूरेशन होती है 0.02 से लेकर 0.04 सेकेंड तक होती है। इसकी स्टडी हम ओनली ग्राफिकल रिकॉर्डिंग में कर सकते हैं, फोनोकार्डियोग्राम ग्राफ के द्वारा। फोर्थ हार्ट साउंड ऑडिबल स्टेथोस्कोप के द्वारा कब हो जाती है? जब वेंट्रिकल्स बिकम स्टिफ हो जाते हैं, मतलब सिकुड़ जाते हैं। लाइक कुछ डिजीज होती है उनमें वेंट्रिकल हाइपरट्रॉफी और एरोटिक स्टेनोसिस में। इट कैन हियर स्टेथोस्कोप दिस कंडीशन कॉल्ड ट्रिपल हार्ट साउंड। जब फोर्थ हार्ट साउंड जो है सुनाई देने लगती है स्टेथोस्कोप के द्वारा तो हम उसको क्या कहते हैं? ट्रिपल हार्ट साउंड कहते हैं। उस साउंड का नाम ट्रिपल हार्ट साउंड हो जाता है। और इसको हम कहां सुन सकते हैं? अपेक्स पे, हार्ट की जो अपेक्स है उस पे हम उसको सुन सकते हैं। कौन सी पोजीशन है? सुपाइन और लेफ्ट सेमी लेटरल पोजीशन में इसको सुन सकते हैं हम। फोर्थ हार्ट साउंड कैन बी इंटरवल बिटवीन पी एंड क्यू वेव्स। फोर्थ हार्ट साउंड को हम कहां पे देख सकते हैं? पी एंड क्यू वेव के इंटरवल्स में, इन ईसीजी में। हम बात करेंगे मेथड्स ऑफ स्टडी ऑफ हार्ट साउंड। हार्ट साउंड की स्टडी हम किस मेथड से कर सकते हैं? हार्ट साउंड्स आर स्टडी बाय 3 मेथड। 3 मेथड से हम हार्ट साउंड की स्टडी कर सकते हैं। बाय यूजिंग स्टेथोस्कोप, बाय यूजिंग माइक्रोफोन, बाय यूजिंग फोनोकार्डियोग्राम। बाय यूजिंग स्टेथोस्कोप से हम फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड की को स्टडी कर सकते हैं ऑन ऑस्कल्टेशन एरियाज पे। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, ऑस्कल्टेशन एरियाज जो है दिखाए गए हैं, इस पे हम स्टेथोस्कोप के द्वारा स्टडी कर सकते हैं। सेकंड है बाय यूजिंग माइक्रोफोन। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, माइक्रोफोन दिखाया है, इसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं? सेकंड एंड थर्ड हार्ट साउंड को सुन सकते हैं, बाय स्टडी कर सकते हैं। तीसरे में क्या? यूजिंग बाय फोनोकार्डियोग्राम। जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, फोनोकार्डियोग्राम दिखाया जा रहा है। फोनोकार्डियोग्राम के द्वारा हम हार्ट के सभी साउंड्स को ग्राफिकली स्टडीज कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल डॉक्टर पटेल मेडिकल एजुकेशन को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें।